पूरे जंगल में साज सजावट और चहल पहल मच रही थी, क्योंकि दीपावली का त्योहार नजदीक जो आ गया था। कालू जी, आप ये मिट्टी के बर्तन बनाना बंद कर दें और कोई दूसरा काम शुरू करें। क्यों क्यों गौरी, आप ऐसे क्यों बोल रही हो? ये काम मेरे दादा परदादा से चलता आ रहा है, फिर मैं क्यों ना करूं? और दिवाली के दिनों में ही तो 4 पैसे कमते हैं। हाँ सही कहा, 4 पैसे ही कमते हैं, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं, जिससे हमारी दिवाली भी अच्छे से नहीं बन पाती। तो आप ही बता दें कुछ, मैं ऐसा क्या करूं जिससे ज्यादा रुपए कमे? मेरे पास एक आइडिया है जिससे आपकी कमाई डबल तिबल हो जाएगी। फिर गौरी कौवी कालू को अपना आइडिया बता देती है। आप बस एक काम करें, जैसे ही पक्षी उन्हें पानी में धोएंगे तो वापस से मिट्टी बन जाएंगे और वो फिर से खरीदेंगे, तो हो गई ना हमारी डबल कमाई। गौरी, एक और आइडिया आया है, क्यों ना मैं रेत की मिट्टी से पटाखे बनाकर बेचूं? पूरे जंगल में किसी के पास नहीं है, हमारे नकली पटाखे खूब बिचेंगे। ऐसे बातें कर कालू कौवा मिट्टी के पटाखे बनाता है और गौरी कौवी रेती मिट्टी से दिए। इस तरह से सुबह हो जाती है। वो अगले दिन अपने घर के बाहर छोटी सी दुकान खोल लेते हैं। देखना कालू जी, पूरे जंगल में किसी की दुकान पे पटाखे नहीं हैं, बस हमारे पास हैं, तो सारे पक्षी भागे भागे आएंगे। हाँ गौरी, और उन्हें क्या पता इन पटाखों में बारूद तो है ही नहीं, मिट्टी है मिट्टी। चुप कर जाओ कालू, और वो देखे कबूतर हमारी दुकान पे आ रहा है। कालू गौरी, पूरे जंगल के चक्कर लगा दिए मैंने, किंतु कहीं भी पटाखे नहीं दिखे। आपने पटाखे की दुकान खोलकर बहुत अच्छा किया। कबूतर, बिना पटाखों के भी दिवाली मनाई जाती है भला, इसीलिए बड़े छुपते छुपाते हम ये पटाखे लेकर आए हैं, स्पेशल अपने जंगल के पक्षियों के लिए। बहुत सही किया तुम दोनों ने, वरना मेरा बेटा मेरा सर खा जाता अगर आज उसके लिए मैं पटाखे लेकर नहीं जाता। तो अब जल्दी जल्दी बताओ क्या क्या लेना है तुम्हें, दिए भी हैं मेरे पास। 1 डिब्बी अनार और 2 डिब्बी फुलझड़िया और 2 दर्जन दिए दे दो। क्या कबूतर, महल जितना बड़ा घर है तुम्हारा और दिए बस 2 दर्जन? कम से कम 5 दर्जन दिए लो, जिससे तुम्हारा घर जगमगा जाए। ठीक है 5 दर्जन दिए दे दो, साल में एक बार दिवाली आती है, अच्छे से मनाऊंगा। फिर कालू कौवा कबूतर का सामान थैले में डालकर उसे दे देता है। ये लो कबूतर, अच्छे से लेकर जाना, और आपका सामान पूरा 2000 रुपए का है। क्या कहा गौरी, 2000 रुपए? मैंने पटाखे लिए हैं, कोई सोने का हार नहीं खरीदा। कबूतर, 500 के दिए और 1500 के पटाखे, अगर नहीं लेना तो मत लो, इससे ज्यादा सस्ता हम नहीं देंगे। हाँ कबूतर, एक अनार पर बस 10 रुपए बचा रहे हैं हम, ज्यादा नहीं खा रहे, बड़ी मुश्किल से तो लाए हैं ये पटाखे। ठीक है ले लो 2000 रुपए। वैसे भी अब सामान पैक करवा लिया है तो मैं कहाँ घूमूंगा। फिर कबूतर अपना सामान लेकर वहाँ से चला जाता है। गौरी कालू तो बहुत खुश हो रहे थे। देखा कालू, आपने कैसे उस कबूतर को बुद्धू बनाकर 2000 रुपए कमा लिए मैंने। हाँ गौरी, अब तो दिवाली तक खूब कमाई होने वाली है, सब आपके तेज दिमाग का कमाल है। इसी तरह से पूरे दिन कालू गौरी की बिक्री बहुत अच्छी होती है। एक दिन हरी तोती और रानो चिड़िया उसकी दुकान पर आती हैं। आओ आओ चिड़िया और हरी तोती, सब कुछ मिलेगा हमारी दुकान पर। वाह कालू गौरी, इस बार आपने दिए के साथ पटाखे बेचने शुरू कर दिए। हाँ चिड़िया, आप बताओ क्या क्या चाहिए। गौरी, दिए किस रेट दिए हैं? हरी तोती, 100 रुपए के 1 दर्जन, बताओ कितने दर्जन दूं? मुझे 2 दर्जन दिए और 1 पैकेट चक्री की दे दो। मुझे भी 2 दर्जन दिए ही दे दो और चक्री भी। फिर गौरी कौवी उन्हें सामान दे देती है, वो पैसे देकर वहाँ से चली जाती है। वाह वाह गौरी जी, अब तक की पूरी कमाई 50,000 हो गई। कालू, कल दिवाली है, असली कमाई तो कल होने वाली है, यहाँ सब मैं देख लूंगी, आप जाकर पक्के दिए बनाएं। असली कमाई तो कल रात को होगी, जब जल्दी जल्दी में पक्षी हमारे महंगे दिए खरीदेंगे। सही कहा गौरी, ढेर सारे दिए बनाने हैं, मैं अभी जाता हूँ। फिर कालू कौवा दिए बनाने चला जाता है। गौरी कौवी खूब मस्का लगाकर अपने
मिट्टी से बने पटाखे बेचती है। कुक्कू बेटे, ये चक्री ले जाएं और घर के बाहर जलाएं। मैं तब तक दियों में तेल करती हूँ। मम्मा मम्मा, आप मेरे लिए फुलझड़ी नहीं लाई? मैं अपने दोस्तों को क्या दिखाऊंगा? ऐसे कहते हुए कुक्कू चक्री लेकर बाहर आता है। वहाँ कबूतर का बेटा बुलबुला बाकी पक्षियों के साथ बैठा था। अरे वाह दोस्तों, हम सबके पास पटाखे हैं, बड़ा मजा आएगा। कुकू, पहले तुम अपनी चक्री जलाओ, उसके बाद मैं अपना अनार जलाऊंगा। फिर कुक्कू अपनी चक्री जलाता है। वो कई बार माचिस जलाता है, लेकिन वो चक्री तो बेकार थी, इसलिए बस धुआं देकर ही बंद हो जाती है। कुक्कू, तेरी चक्री तो खराब है। अब देख, मैं अपना अनार जलाता हूँ, मेरे पापा लाए थे कालू अंकल की दुकान से। फिर बुलबुला अपना अनार जमीन पर रखता है। लाख कोशिशों के बाद भी अनार नहीं जलता। जग्गू, तुम्हारे पापा का सब खराब है, एक भी पटाखा नहीं जल रहा, कुक्कू की चक्री भी नहीं जली और मेरा अनार भी। अरे बुलबुला, मेरे पापा थोड़े ना ये सब घर बनाते हैं जो तुम मेरे पापा के बारे में बोल रहे हो। अगर अब के बोला तो मुंह तोड़ दूंगा तेरा। फिर जग्गू और बुलबुले में झगड़ा होना शुरू हो जाता है। इधर चिड़िया जैसे ही मिट्टी के दिए पानी में डालती है तो वो मिट्टी घुल जाती है। अरे, सारे दिए तो पानी में धुल गए, अब और दिए लाने होंगे, वरना दिवाली कैसे मनाऊंगी। जग्गू, बुलबुले, आप दोनों झगड़ा क्यों कर रहे हो? कबूतर अंकल, आप पटाखे कालू अंकल की दुकान से लाए थे और देखो, एक भी पटाखा नहीं जला। जग्गू के पापा ने हम सबको खराब पटाखे दे दिए। ये बात सुनकर कबूतर अनार तोड़कर देखता है तो चौंक जाता है। तभी चिड़िया भी वहाँ पर आ जाती है। ये अनार तो मिट्टी का है, फिर ये जलेगा क्यों? और कुक्कू, तुम्हारी चक्री भी मिट्टी से भरी पड़ी है, तो ये कैसे घूमेगी? कबूतर भैया, दिए भी पानी में डालते ही घुल गए। मैं तो जा रहा हूँ कालू से अपने पैसे वापस लेने, उसने हम सबको मिट्टी के दिए और पटाखे बेचकर लूटा है। फिर वो दोनों कालू की दुकान पर चले जाते हैं। नास पीटो, कैसे दिए बेचते हो? पानी में भिगोते ही मिट्टी बन गई, मेरे पैसे वापस करो। बूढ़ी पक्षी, अब दिए मिट्टी बन गए तो हम क्या करें? और दिए खरीद लो, इस बार पक्के बना के लाए हैं, एक भी दिया खराब नहीं होगा। मेरे उन्हीं पैसों के बदले दिए देने होंगे तुम्हें। एक एक पैसा बड़ी मुश्किल से कमाती हूँ, ये छोटा मोटा खिलौने का सामान बेचकर। चल भाग यहाँ से, आई बड़ी बदले में लेने दिए, चाहती है या मैं खुद भगाऊं? बेड़ा गर्क हो तुम दोनों का, मेरी हाय लगेगी। इतने मेहनत के पैसों से मैंने दिए खरीदे थे, जिन्हें तुमने फ्री में हड़प लिया। ऐसे रोते हुए बूढ़ी पक्षी वहाँ से चली जाती है। कबूतर, रानो, चिड़िया वहाँ पहुँच गए थे। कौवे भैया, आपने इस बार कैसे दिए बनाए? पूरे खराब हो गए। रानो चिड़िया, मिट्टी कभी कभी खराब आ जाती है, वरना मैंने तो अच्छे से ही दिए बनाए थे। आप ये दिए ले जाओ और 10 रुपए कम दे दे। कालू, और मैंने इतने महंगे पटाखे खरीदे थे ताकि दिवाली अच्छे से बन जाए, मगर सारे पटाखे वाहियात हैं, मिट्टी और भूसा भरा है उनमें। ओए कबूतर, हमने क्या घर पे बनाए हैं? जैसा पीछे से माल आएगा वैसा ही तो बेचेंगे। मैंने गलती कर दी आपसे दिवाली का सामान खरीद के, मेरे पूरे 2000 रुपए खा गए। बदमाश, जाओ, तुम्हारा कभी भला नहीं होगा। ऐसे कहकर कबूतर भी वहाँ से चला जाता है। कालू गोरी ने अपनी तरकीब से दिवाली पर ज्यादा पैसे तो कमा लिए थे, मगर साथ ही ना जाने कितने गरीबों की बद्दुआ भी ली थी। तो प्यारे दोस्तों, लालच मत करो, सही रास्ते से पैसे कमाएं। आपको हमारी तरफ से दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका धन्यवाद। आज सुबह से तेज बारिश हो रही थी। रानो चिड़िया और जंगल के सारे पड़ोसी पक्षी अपने अपने घरों में छिपे बैठे थे। कालू, ये बारिश कभी ना रुकने पाए और मैं ऐसे ही बैठी हुई खिड़की पर सुंदर नजारा देखती रहूं। हाँ तो देखती रहो ना, मना किसने किया है? मुझे ये बारिश बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, ना कोई घूमना फिरना, ना दोस्तों से मिल पाना। इस घर में बैठे बैठे मेरा दिमाग खराब होता है। अपने पति कालू की इस बात पर गोरी कौवी हंसी उड़ाती है।
अभी तो बारिश का 1 दिन हुआ है और आप इतनी जल्दी बोर हो गए। अगर बारिश कई दिनों तक चली तो आपका क्या होगा? फिर कालू कौवा गुस्से से घोंसले में सो जाता है। गोरी कौवी खिड़की पर बैठी हुई थी और गाना गा रही थी। रिम झिम ये सावन फिर बरसाते ले आया है। चुप कर जाओ गोरी की बच्ची, चैन से सोने भी नहीं दोगी मुझे। इस तेज बारिश में कालू कौवा बहुत परेशान हो रहा था और बारिश भी लगातार कई दिनों तक होती है। गोरी की बच्ची, खुश तो बहुत होंगी तुम। वो क्यों कालू? भला मैं क्यों खुश होंगी? तुम्हारी बात जो पूरी हो गई, बारिश रुक ही नहीं रही। अब खूब देखो बारिश के नजारे। यहाँ घोंसले में क्यों बैठी हो? जाओ खिड़की पे बैठो। खिड़की पे कालू, मैं खिड़की पर बैठ बैठ कर थक गई। अब तो मेरी आंखें भी एक ही नजारा देखकर पक गई हैं। जी करता है खुले आसमान में उड़ूं और रानो चिड़िया मोटी बुलबुल सबसे बातें करूं। गोरी, हम ऐसी बारिश में उड़ तो नहीं सकते हैं, तो क्यों ना सारे पक्षियों को अपने घर बुलाकर कुछ खास करें। नाना कालू जी, हमारे घर पर नहीं, बाद में मुझे अकेले साफ करना पड़ेगा सब। आप रानो चिड़िया के घर की बात करें। फिर कालू कौवा मिट्ठू तोते को फोन लगाता है। हेलो हेलो, बोले कालू कौवे, किस लिए फोन किया है? यार मिट्ठू, घर में बैठे बैठे मैं और गोरी बोर हो गए हैं, इसलिए हमने चिड़िया के घर कुछ खास करने का प्लान बनाया है। तुम भी जल्दी आ जाओ। आता हूँ, मैं अभी निकलता हूँ घर से। ऐसे वो कबूतर और चिड़िया के पास भी फोन कर देता है और सभी पक्षी चिड़िया के घर इकट्ठा हो जाते हैं। गोरी कालू, ये तो आपने बहुत अच्छा सोचा जो सभी पक्षियों को मेरे घर आने का न्योता दिया। सो तो है, तुम दोनों ने पहली बार हम सब के बारे में अच्छा सोचा है, वरना हर समय तो शैतानी करने में दिमाग लगाते हो। ठीक है, पर अब हम करेंगे क्या? अरे कालू, खाएंगे पिएंगे और डांस करेंगे, और क्या करेंगे? गोरी, बहुत मजा आएगा, बारिश में कुछ खास करके बहुत मजा आएगा। तो ठीक है, मैं डीजे का प्रबंध कर दूंगा। मैं अपने घर से डीजे लेकर आता हूँ और मैं तुम सबके लिए गर्मा गर्म समोसे और गाजर का हलवा बना देती हूँ। माँ ने अपने खेत की ढेर सारी गाजर भिजवाई हुई है। अरे वाह वाह वाह, गाजर का हलवा और समोसे खाकर तो मजा ही आ जाएगा। चलो जल्दी जल्दी काम करते हैं। फिर कालू कौवा कबूतर के साथ डीजे लेने उसके घर चला जाता है। मिट्ठू तोता और गोरी कौवी चिड़िया के साथ रसोई घर में काम करवाते हैं। अरे, लगता है शक्कर तो खत्म हो गई, अब क्या करें? मिट्ठू तोते, चिड़िया के घर शक्कर खत्म हो गई है, जरा अपने घर से ला दे। ठीक है गोरी, मैं अभी लेकर आता हूँ शक्कर, तब तक आप अच्छे से गाजर भूने। फिर मिट्ठू तोता अपना छाता लेकर शक्कर लाने चला जाता है। कबूतर, डीजे में कोई खराबी तो नहीं है? अगर नाचते नाचते डीजा बंद हो जाए तो मुझे बहुत गुस्सा आता है। नहीं कालू, तुम खूब नाचना, डीजे एकदम नया है, बंद नहीं होगा। फिर कबूतर कालू अपने साथ डीजे लेकर आ जाते हैं। मिट्ठू तोता भी शक्कर का पूरा डब्बा लेकर पहुंच गया था। ये लो चिड़िया, मैं शक्कर का पूरा डब्बा ले आया। अच्छे से मीठा डालना, कम नहीं पसंद मुझे। अरे मिट्ठू, तू ही जानता है मीठा हलवा खाना, हम भी मीठा ही खाते हैं, चटपटा तो हमें भी नहीं पसंद। लाओ चिड़िया, मैं समोसों में चटनी भर देता हूँ, आप तब तक हलवे का खोआ बनाएं। फिर कबूतर पटापट समोसों में चटनी भर देता है। यह देखकर बाकी के पक्षी हैरान थे। कबूतर, इतने अच्छे समोसे तुमने कहाँ से सीखे? हाँ कबूतर, ये सब तो मुझे आज तक नहीं आया और आपने मिनटों में कर दिखाया। मिट्ठू गोरी, जब मैं छोटा था तो मेरा परिवार बहुत गरीब था, खाने के लिए भोजन नहीं था हमारे पास। बस तभी मैं एक हलवाई की दुकान पर काम करने लगा और समोसे बनाना सीख गया। फिर तो कबूतर, तूने खूब समोसे खाए होंगे, आखिर हलवाई की दुकान पर जो था। नहीं कालू, ऐसा कुछ भी नहीं होता, समोसे बनाते बनाते मेरा मन भर जाता था, फिर मैं रोटी ही खाता था। बारिश हो रही थी, सारे पक्षी दोस्त बातें करते हुए काम कर रहे थे और कुछ घंटों में उनका सारा खाना बन जाता है।
वाह चिड़िया, समोसों की खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। मुझे जल्दी हलवा दो, मुझे पहले गाजर का हलवा खाना है। फिर चिड़िया कालू कौवे को हलवा दे देती है और गौरी कौवी को समोसे। वो सारे दोस्त मिलजुल कर खाना खाते हैं और बारिश भी जोरों से हो रही थी। मेरा पेट तो भर गया, चलो गौरी अब डांस करते हैं। ओए कबूतर, मेरा कालू क्या मर गया है जो तेरे साथ डांस करूं? अरे आप दोनों ये कैसी बातें करते हो? जब खाना मिलजुल कर बनाया है तो डांस मिलकर करने में क्या बुराई है। गौरी डांस करो, ऐसे नहीं कहते। हाँ हाँ, मेरा पेट भी छिक गया, अब डांस करते हैं। चलो चलो। चल कबूतर, तू भी क्या याद रखेगा, आज तेरे साथ डांस करती हूँ। भोजन खाकर कबूतर और गौरी कौवी डांस करते हैं। कालू चिड़िया को खूब नचाता है। काफी देर तक डांस करने के बाद कालू कौवा कहता है, चलो दोस्तों, दोबारा से हलवा खाते हैं, भूख लगी है डांस करके। हाँ कालू, मुझे भी भूख लगी है। वो सारे दोस्त दोबारा से हलवा खाते हैं। सब कुछ खत्म हो गया था। कालू तो हलवे के कटोरे को ही देख रहा था। ओए कालू, अब हलवा खत्म हो गया है, अब तुम क्या कटोरा खाने का इरादा करते हो? चिंता मत करो, किसी और दिन भी ऐसे ही पार्टी करेंगे जब तू ढेर सारा हलवा खाना। कबूतर भैया, मैंने आपके लिए कुछ सोचा है, क्यों ना आप समोसों की दुकान खोल लें, फिर हम सब कभी आपके हाथों के बने समोसे खा पाएंगे। कबूतर को रानो का सुझाव अच्छा लगता है। शाम हो जाती है, वो सब थके हारे अपने अपने घर चले जाते हैं। अगले दिन कबूतर छोटी सी समोसों की दुकान खोल लेता है। सारे पक्षी बारिश में कबूतर के खूब समोसे खरीदते हैं और उसी दिन से कबूतर समोसे वाला बन जाता है। तो प्यारे दोस्तों, आपको हमारी बारिश की ये कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। आपका धन्यवाद। कालू गौरी एक ईंट भट्टे पर काम करते थे। कड़ी मेहनत करने के बाद भी उन्हें थोड़े ही पैसे मिल पाते थे, जिससे उनका गुजारा बड़ी मुश्किलों से होता था। कालू जी, इस महंगाई के जमाने में घर चलाना कितना मुश्किल हो रहा है। हाँ गौरी जी, मेरी तनख्वाह से तो पूर्ति ही नहीं पड़ती। जैसे कमा कर लाता हूँ, सारे पैसे खर्च हो जाते हैं। पता नहीं कहानियों में कैसे होता है, गरीबों को जादुई चीजें अचानक ही मिल जाती हैं। मेरी तो आधी उम्र निकल गई, परंतु आज तक कोई जादुई चीज नहीं मिली। गौरी जी, ये सब असल जिंदगी में नहीं होता, ऐसा तो सिर्फ कहानियों और नाटकों में ही होता है। असली जिंदगी तो कमा कमा कर ही काटनी पड़ती है। कालू और गौरी ऐसे बातें ही कर रहे थे कि एक पास वाला पेड़ उनकी सारी बातें सुन रहा था। लगता है आप दोनों बहुत गरीब हो, तभी ऐसे बातें कर रहे हो। मैं एक जादुई पेड़ हूँ और आप अपनी इच्छा मुझसे मांग सकते हो। हाँ पेड़ जी, हम दोनों बहुत गरीब हैं। मैं तो कब से सोच रही हूँ कि हमें कोई जादुई चीज मिले जो इस महंगाई के जमाने में हमारी कुछ मदद कर सके। हाँ गौरी, मैं आप दोनों की कई दिनों से बातें सुन रहा था। आप दोनों काम से लौटकर यहीं बैठकर ऐसी बातें करते हो, तो मुझसे आपकी गरीबी देखी नहीं गई। आप जो चाहे मुझसे मांग सकती हो। गौरी जी, हमें क्या मांगना चाहिए? मेरी तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा। कालू जी, हम एक बड़ा घर मांग लेते हैं। अगर घर होगा तो हमारे पास सब कुछ होगा। हाँ गौरी जी, घर ही ठीक रहेगा। पेड़ जी, हमें एक बड़ा घर चाहिए और घर ऐसा होना चाहिए जो इस जंगल में किसी के भी पास नहीं हो। ठीक है गौरी कौवी, अब आप बेफिक्र होकर घर जाओ, आपका बड़ा घर तैयार मिलेगा। यह सुनकर कालू कौवा और गौरी कौवी खुशी खुशी अपने घर आ जाते हैं। गौरी जी, ये घर कितना अच्छा है। मैंने तो सपने में भी कभी नहीं सोचा था कि इतना अच्छा घर कभी हमारा होगा। धीरे बोलिए कालू जी, अगर किसी दूसरे पक्षी को पेड़ के बारे में पता चल गया तो वो इससे भी बड़ा घर मांग लेगा, फिर हमारे घर की क्या इज्जत रह जाएगी। वह दोनों ऐसे ही बातें करके सो जाते हैं और फिर सुबह हो जाती है।
कालू और गौरी दोबारा उसी पेड़ के पास चले जाते हैं। अब आप दोनों को क्या चाहिए जो इतनी सुबह सुबह यहाँ आना पड़ा? पेड़ जी, आपने हमें बड़ा घर तो दे दिया, लेकिन हमारे पास एक भी पैसा नहीं है, तो मैं चाहती हूँ आप हमें ढेर सारे पैसे दे दो। ठीक है गौरी कवि, मैं अभी आपकी ये इच्छा पूरी करता हूँ। यह कहकर पेड़ सोने के सिक्कों से भरा मटका गौरी को दे देता है, जिसे देखकर गौरी कवि बहुत खुश होती है और उसे लेकर अपने घर आ जाती है। कालू जी, अब हमें जिंदगी भर कभी कमाना नहीं पड़ेगा। पेड़ ने तो हमारी सारी परेशानियां दूर कर दी। हाँ गौरी जी, अब मैं सारे दिन आराम ही किया करूँगा। कालू जी, मैं तो सोच रही हूँ मुझे पेड़ से अपने लिए ढेर सारे गहने मांग लेने चाहिए, फिर हमें किसी चीज की कमी नहीं होगी। ठीक है गौरी जी, कल हम उस पेड़ के पास चलते हैं और आप ढेर सारे गहने मांग लेना। फिर वह दोनों अगले दिन पेड़ के पास चले जाते हैं। कहो गौरी, अब किस चीज की कमी रह गई जो आज भी आपको यहाँ आना पड़ा? पेड़ जी, मेरे लिए ढेर सारे सोने के गहने दे दो, फिर मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। यह सुनकर पेड़ गौरी कव्वी को गहनों से भरा बक्सा दे देता है, जिसे लेकर गौरी कव्वी अपने घर आ जाती है। धन दौलत, गहने और बड़ा घर है हमारे पास। अब तो इस जंगल के राजा बन गए हम। हाँ कालू जी, अब हमसे ज्यादा अमीर कोई दूसरा पक्षी नहीं है। मैं तो सोच रही हूँ अब हमें उस पेड़ को काट देना चाहिए। गौरी जी, आप ऐसे क्यों कह रही हो? पेड़ ने हमें इतना कुछ दिया, अब उसे काटना क्यों चाहती हो? कालू जी सोचो, अगर वो पेड़ किसी और पक्षी के हाथ लग गया तो वो भी हमारी तरह अमीर बन जाएगा, फिर हमारी इस जंगल में क्या वैल्यू रह जाएगी? नहीं गौरी जी, ये बिल्कुल गलत है। आने वाले समय में हमें भी तो उस पेड़ की दोबारा जरूरत पड़ सकती है, तो आप उसे काटना ना चाहें। लेकिन गौरी कव्वी कालू कव्वे की एक भी बात नहीं सुनती और कुल्हाड़ा लेकर उस पेड़ को काटने चली जाती है। ये कुल्हाड़ा लेकर क्यों आई हो? अब क्या आपको लकड़ियाँ काटनी है इस जंगल से? नहीं पेड़ जी, मैं इस कुल्हाड़े से आपको ही काटने आई हूँ। क्यों गौरी कव्वी, आप मुझे काटना क्यों चाहती हो? मैंने तो आपकी सारी इच्छाएं पूरी की है। आप मेरी तरह किसी और पक्षी की इच्छा पूरी ना कर सको, इसीलिए तो आपको काटने आई हूँ। गौरी कवि की ऐसी बातें सुनकर पेड़ डर जाता है और उससे विनती करने लगता है, गौरी कवि मुझे ना काटो, मैं भविष्य में दोबारा आपके काम आ सकता हूँ, कृपया कर कर मुझ पर ऐसा जुल्म ना करो। लेकिन गौरी कवि उस पेड़ की एक भी बात नहीं सुनती और उसे काट देती है। अब हुआ ना काम पूरा। इस जंगल में मुझसे ज्यादा अमीर कोई दूसरा पक्षी नहीं होगा। इस तरह से वह पेड़ को काटकर हंसी खुशी अपने घर आ जाती है और बड़े ही आराम की जिंदगी बिताने लगती है। कालू जी, मैं सोच रही हूँ अब हमें अपने बेटे को विदेश पढ़ने के लिए भेजना चाहिए, फिर हमारा बेटा जंगल के सभी पक्षियों से ज्यादा पढ़ा लिखा होगा। हाँ गौरी जी, ये तो आपने एकदम सही सोचा है। हम अपने बेटे बबलू को विदेश भेजने की तैयारी करते हैं। मम्मी, मैं विदेश जाना नहीं चाहता, मेरा आपके बिना मन नहीं लगेगा। बेटा, आप कुछ बन सको इसीलिए तो आपको दूर भेज रहे हैं, और जब भी हमारी याद आए तो फोन पर बातें कर लिया करना। हाँ बबलू बेटे, आप कुछ बनकर ही लौटना और हम आपके अच्छे जीवन की प्रार्थना करेंगे। फिर गौरी और कालू बबलू को ढेर सारे रुपए देकर विदेश भेज देते हैं। बबलू की दोस्ती वहाँ पर अमीर पक्षियों से होती है और वह अपने नए दोस्तों पर खूब सारा खर्चा करता। बबलू, आज की पार्टी तो गजब थी, आज तक मैंने ऐसी पार्टी कहीं नहीं देखी। हाँ यार, अपना बबलू कोई ऐसे वैसे घर से है जो खर्चा करने से डरे। लाखों रुपए खर्च किए हैं इस पार्टी पर। अरे दोस्तों,
आप पैसे की बातें ना किया करो। मेरे मम्मी पापा सबसे अमीर पक्षी हैं। पैसों की कोई कमी नहीं है मुझे। इस तरह से बबलू हर महीने अपने मम्मी पापा से झूठ बोलकर पैसे ले आता है और उन्हें अपनी अय्यासियों पर खर्च करता। बबलू बेटे, आप इतने सारे रुपए को कहाँ खर्च करते हो? आपको शायद पता नहीं है कि हमारे सारे रुपए खत्म हो चुके हैं। पापा, विदेश में यूं ही पढ़ाई नहीं की जाती। इतने पैसे तो सभी के खर्च होते हैं। आप मुझे जल्दी से पैसे दे दो, वरना मेरी हवाई मोटर निकल जाएगी। गौरी अपने जेवर बेचकर बबलू को रुपये दे देती है और बबलू ऐसे ही झूठ बोलकर पैसे ले जाता है। गौरी जी, मुझे नहीं लगता आपका बबलू पढ़ाई कर रहा है। हमसे तो ठीक से बातें तक नहीं की, बस पैसे के लिए ही आया था। नहीं कालू जी, विदेश जाकर बच्चों का व्यवहार बदल जाता है। हमारा बबलू बिल्कुल सीधा साधा है। वो हमारे पैसे यूं ही खर्च नहीं करेगा। आप देखना, कुछ बनकर ही लौटेगा हमारा बेटा। कालू और गौरी अपने बबलू को सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा बनने का इंतजार कर रहे थे और इधर बबलू सारे पैसे अपनी अय्यासियों में खर्च कर रहा था। कालू और गौरी बबलू को पैसे दे देकर बिल्कुल पहले के जितने गरीब हो गए थे और गौरी कव्वी का एक हादसे में पंख टूट गया था। गौरी जी, अब तो आपने बबलू को हमारा खुद का घर बेचकर भी पैसे दे दिए। आखिर कब लौटेगा आपका बेटा बड़ा पक्षी बनकर? कालू जी, मैं फोन करती हूँ बबलू के पास और पूछती हूँ वो कब आ रहा है। ऐसा कहकर गौरी कव्वी बबलू को फोन करती है। बबलू बेटा, आप जल्दी से घर आ जाओ। मेरा पंख टूट गया है, हमें आपकी अब जरूरत है। मम्मी, पंख टूटा है तो मेरा वहाँ पर क्या काम? आप किसी अच्छे डॉक्टर के पास चले जाइए। लेकिन बेटा, अब हमारे पास इलाज के लिए भी रुपए नहीं हैं। तो मम्मी, मैं वहाँ पर आकर क्या करूँ? मैंने यहाँ पर शादी कर ली है और मेरा ही गुजारा बड़ी मुश्किल से होता है। ऐसे बोलते हुए गौरी का बेटा बबलू फोन काट देता है। गौरी कव्वी का तो रो रो कर बुरा हाल था और कालू उसे समझाते हुए कहता है, देख लिया गौरी, पेड़ के साथ नाइंसाफी करने का नतीजा। हमारा बेटा भी हमें छोड़ के चला गया और पेड़ की दी हुई दौलत भी खत्म हो गई। अब सारी जिंदगी ऐसे ही आपको अपाहिज बन के गुजारनी पड़ेगी। हाँ कालू, अगर उस दिन जादुई पेड़ को ना काटा होता तो हमारा इतना बुरा हाल ना होता। हमें अपने ही किए की सजा मिली है। तो प्यारे दोस्तों, हमें इस कहानी से यह सीख मिलती है कि बुरे कर्मों का नतीजा हमेशा बुरा ही होता है।